क्या आप जानते हैं, ज्वालामुखी और लावा प्रवाह आकर्षक प्राकृतिक घटनाएं हैं जिन्होंने लाखों वर्षों से पृथ्वी के परिदृश्य को आकार दिया है। एक दिलचस्प तथ्य यह है कि लावा का तापमान, इसकी संरचना और ज्वालामुखी स्रोत की गहराई के आधार पर 700 डिग्री सी और 1200 डिग्री सेल्सियस 1292 डिग्री फ़ारेनहाइट से 2192 डिग्री फ़ारेनहाइट के बीच पहुंच सकता है। यह अत्यधिक गर्मी लावा को लंबी दूरी तक बहने देती है, कभी कभी ठंडा और ठोस होने पर भी नई भूमि का निर्माण करती है। अधिक जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।